ये टोयोटा रेस का पुश बटन है जो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। यहाँ 4-5 दफ़ा इसको दबाते थे तो फिर स्टार्ट होती। मैंने इसको ओपन किया है, ओपन किया तो इसके नीचे जो ना इसके ये जो पॉइंट है ना, इसमें कार्बन बहुत ज़्यादा आया था। इसको हमने क्लीन किया है, तो ये फिटिंग करके इसको इंशाल्लाह चेक करेंगे। गाड़ी हमारी जो है ना तो सबसे पहले जब खोलना भी है तो ये पहले बटन उतरेगा इसका, ठीक है। उसके बाद फिर ये इसका कवर है ये उतरेगा, फिर ये कोयल है और कोयल के साथ ये बटन बाहर आ जाएगा। इंशाल्लाह गाड़ी हमारी ओके होगी।